राधे राधे गाइस। सो आज होने वाली है हिचकी चैलेंज, जो कि एक भाई रोज रोज जितने भी वीडियोस अपलोड करती थी उसमें हमेशा कमेंट दीदी कब हिचकी चैलेंज आएगा, कितना वेट करना पड़ेगा। तो फाइनली लेके आ चुकी हूँ और मैंने कितना रिसर्च भी की कि कैसे हिचकी आए और एकदम तीखा होना चाहिए। तो मैंने एकदम चटनी तीखा बनाई हूँ और इसकी फीलिंग्स भी बहुत तीखी है। तो देखते हैं हिचकी आती है कि नहीं आती है। हम दोनों में से किसी को भी हिचकी आई तो वो जीत जाएगा और उसको मिलेगी प्राइस। तो देखते हैं किसको आती है। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं। चला जा, इतने सारे समोसे हैं तो टाइमर नहीं है, ये किसी को भी हिचकी आएगी तो ठीक है। चल स्टार्ट करते हैं और हमारी मस्त मस्त समोसे स्टार्ट करते हैं भाई। क्रिस्पी क्रिस्पी समोसा देखते हो। मजाक नहीं राज भाई, अच्छे से करना। एकदम बढ़िया गाइस, मैंने खुद बनाया है ये समोसा। तुझे तीखा नहीं लग रहा है क्या? ये सब चलता है। क्या करना है? मेरा जबड़ा दुख गया लेकिन मेरे को हिचकी नहीं आ रही है।
ला सके कौन जीता? मैं जीता। पानी ला दे न ओए। पानी मेरा कंप्लीट हो गया, मैं जीत गया। 1000 रुपया मुझे मिलेगा। सो गाइस, भले इसका कंप्लीट हो चुका है लेकिन मेरे को हिचकी आया, और कैसे आया ये मेरे को भी पता नहीं है कैसे आ गया। और फर्स्ट टाइम आ रहा है, वैसे लग रहा है फर्स्ट टाइम हिचकी आ रही है, वो भी इतनी कंटिन्यूस, इतना ज़ोर से भी नहीं आया लेकिन ठीक ठाक का आया। तो मेरे को मिलने वाली है प्राइस। चल प्राइस निकाल आराम से, जो खा रहा है ना डकार मार मार के। सो गाइस, मेरे को प्राइस मिलने वाली है क्योंकि मेरे को हिचकी आ गया और इसको नहीं आया। नोट करना चाह रहा है, ऐसे करना है जैसे कि 5 करोड़ देगा। राखी का मीट राखी का है क्या ये? वो क्या बोलते सगुन, राखी का सगुन दे रहा है यार मेरे को। सो गाइस, मेरे को मिल गई है 1000 रुपये, और ये ऐसे दिया जैसे कि लग रहा है राखी का सगुन है। तो देखिए, सो गाइस, हम लोगों की वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और मेरे को फाइनली हिचकी आ चुका, और थैंक गॉड मेरे को हिचकी आ चुकी। नहीं तो इतना ज़्यादा मैं सोचती रहती हूँ कि मुझे हिचकी कैसे आए मतलब कितने लोगों को वीडियो भी देख चुकी थी कि हिचकी कैसे लेके आते हैं। तो आ गई है और मैं जीत चुकी हूँ, इससे ये आ चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।